हेलो फ्रेंड्स, मम्मी किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं आई हूँ एक घरेलू नुस्खा के साथ। सर्दी खांसी हो तो ये एक बार में ही ठीक कर देता है। ये बार बार देने के लिए ज़रूरी नहीं है। उसके लिए मैंने ली है एक घिसा हुआ है अदरक, 2 काली मिर्च के साथ मैंने गुड़ ली है और ये है तुलसी पत्ता। ये चारों को हम ये बनाते हैं इसका घरेलू नुस्खा। काली मिर्च को मैंने कूट दी है इस तरह से। अब इस पे हम गरम होने के लिए कोई बर्तन चढ़ाएंगे छोटा सा। अब उसमें डालेंगे 1 चम्मच घी। इसे कोई भी खा सकता है। हम लोग का होता था तो इसे दादी बनाकर देती थी। ये बहुत जल्दी राहत मिलता है इसे। अब इसके अंदर डाल देंगे हम अदरक घिसा हुआ। अब इसके अंदर डाल देंगे हम गुड़। इसके अंदर डालेंगे तुलसी पत्ता, काली मिर्च को भी डालेंगे। अब इसे हम थोड़ा देर के लिए पकाएंगे। ये हम अपने बच्चों को यही देते हैं। ये बहुत जल्दी ठीक कर देता है खांसी जुकाम। अगर खांसी हो आप लोग बच्चों को यही दे सकते हैं। ये सब कोई खा सकते हैं। देखिए इस तरह से पक चुका है। अब इसको हम गैस को बंद कर देंगे और इसे चबा चबा खाने से और अच्छा है। लेकिन बच्चे लोग चबा कर नहीं खाएंगे तो इसका जो घी रहता है उससे हम उसको पिला देंगे। ये बहुत जल्दी ठीक करता है खांसी को। ये थोड़ा सुसुम ही रहेगा तभी खाया जाता है, न तो फिर ये टाइट हो जाता है। ये बड़े लोग तो चबा चबा कर खा जाते हैं, पर बच्चे लोग नहीं चबा कर खा पाते हैं। इसलिए जो इसका घी है उसी को हम उसको बच्चे को देंगे ताकि ये पी सके। वो वीडियो मेरी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें और ये नुस्खा ट्राई कर देखें। रिजल्ट अच्छा आता है।